लाल भाई को बहुत जल्दी है यार, मैं वीडियो बनाना चाहता था, मुझे शौक़ है, इसको शौक़ नहीं। ये कहता क्यों बना रहा है वीडियो। माशाल्लाह से ये 5 बच्चे हैं, ये 6 बच्चे हैं, 6 देख लो। ये बजरी ने काम किया हुआ है, बजरी पे वर्क बहुत अच्छा किया हुआ है। तो इसमें भी हैं, इसमें जॉइंट रखे हुए हैं, इस केज में जॉइंट रखे हुए हैं बच्चे, काफ़ी से बच्चे हैं। ये हमारा हॉस्पिटल है और इसमें थोड़े से बीमार से बच्चे तो ये ऐसे यकदम से खोलेंगे तो ये बच्चे मर भी जाते हैं। उसको पैसे ऐसे खिलवाते हैं, खिलवाने के बाद फिर देखते हैं मादी बैठी हुई है। हाँ बैठी है, इसमें बच्चे नहीं है, इसमें अंडे हैं, अंडे रही है। इसमें एक बच्चा है, मैं इसको खड़काया नहीं है, इसको चोट भी लग सकती थी। ये खड़काना पड़ता है पहले। तीन अंडे ऐसे खड़काए फिर हमें देखना पड़ता है। इसने भी 2 अंडे निकाले हुए हैं। बॉक्स बहुत देर तकरीबन 10 मिनट बाद देख रहा हूँ मैं, तो बहुत तो रोज़ ही देखते हैं। लाल भाई किधर हैं आप? लाल भाई कहाँ गए आप? किधर हैं? कहाँ छुप गए थे? बाहर निकलो है कंधे। इसका भी अभी उन्होंने पूरा चेंज किया हुआ है। माशाल्लाह से ये फीड करवा रही थी आधी, 3 बच्चे निकले हैं। और ऐसे करते हैं, पहले ऐसे खड़काते हैं, फिर बाद में इसको ओपन करते हैं। ये क्या करी है? ये बैठी हुई है, बहुत खूबसूरत सा बर्ड है। ये बर्ड की माशाल्लाह ये 3 बच्चे निकले हैं। ये बहुत ही 2 मंथ के हैं ये। ओ यार ये तो खुल गया ओपन सडनली। ये देखो माशाल्लाह से दिखा माशाल्लाह ये 3 बच्चे निकले हैं। और ये देखो बजे की वर्किंग क्या हुई है, आप देख सकते हैं। आपको एक मैं क्लोजिंग करके दिखाता हूँ कैमरा। ये देखो और ये देखो ये बजरी ने इस दफ़ा बहुत ही काम किया, वर्किंग हैवीली वर्किंग। अब एक आपको नया अपडेट, ये हमारे पास येलो पैरट है, येलो। एक बार लाइट थोड़ी सी कम है, फिर भी हम उसे लेकर आ रहे हैं। अंदर चला गया, अंदर इनका आ गया सीज़न। हाँ बोल कुछ मिठू, कुछ बोल मिठू, जैसे उसने बोला है मिठू। और ये देखो ऊपर बैठे हैं। हेलो मिस्टर, अरे कुछ बोल तो सही। अरे गंदे बहुत गंदा तो देखो ये ऊपर ये मारना चाह रही है। वो बहुत ही अंधेरे में बैठे हैं, ये खाना बहुत खाते हैं। इतनी गुस्से में लग रही है, ये मारना चाह रही है। मोड़ में गए हैं ना, सिर्फ ना देख दे। ये इंशाल्लाह इस दफ़ा ब्रीड करेंगे, इन पे बहुत अच्छी बच्ची हुई है।